अभी अपने पास आईफोन का स्टॉक आ गया है। देखते हैं अभी अनबॉक्सिंग करके क्या क्या प्रोडक्ट है इसमें। आईफोन का 2 ही पीस अवेलेबल आया है अभी नया, आईफोन 17 और आईफोन 15 दोनों ही अवेलेबल हो गया है। आईफोन 17 के लिए आपको 15,000 लेके आना है और आईफोन 15 के लिए 10,000 रुपये लेके आना है। आइए DNB मोबाइल पे और लेके जाइए।